मजीद वीडियो के लिए नीचे सब्सक्राइब के बटन को दबा दें और बेल के आइकॉन को भी दबा दें ताकि आपको मेरी आने वाली हर वीडियो मिल सके। वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद हुज़ैफ़ा और आप देख रहे हैं कारीगर टीवी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इस माउस के बारे में। दोस्तों, ये एक ब्रांडेड माउस है। इसका जो क्लिक वाला बटन है वो ख़राब हो चुका है। इसको हम काबे की मदद से उतारेंगे और यहाँ पर दूसरा कोई बटन लगाएंगे। तो ये दोस्तों मैं एक सर्किट डायग्राम माउस की ही है जो कि कबाड़ी से फ्री में लेकर आया हूँ। तो इस पर दो बटन हैं जो कि दोनों हमारे काम आ सकते हैं। मैं इस बटन को उतारूंगा और यहाँ पर लगा दूंगा। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि ये काम करने लग गया है। तो दोस्तों, अगर आपका भी कोई माउस ख़राब होता है तो जस्ट आप उसका ये जो एक बटन है किसी भी कबाड़ खाने से आपको मिल जाएगा, या किसी भी ख़राब माउस का अगर आपके पास पहले से पड़ा हो तो आप इसको लगाकर अपने माउस को दोबारा रीयूज़ इस्तेमाल के काबिल बना सकते हैं। वैसे अगर आप नया लेना चाहते हैं तो 200 रुपये का चाइना का जो है वो 150 का आता है, और उसका भी ये बटन ही ख़राब होता है। तकरीबन हर 2-3 माह बाद ये ख़राब हो जाता है। तो आप इस बटन को चेंज करके अपने माउस को इस्तेमाल के काबिल बना सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ऐसी इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो इस चैनल पर मैं लेकर आता रहता हूँ। तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।